आउज़बलि शिम बसम वरम वर्क मेरा नाम सलमान दुरानी है अल्लाह अल्लाब्ज़त ने कुरान पाक में कई जगह पर बार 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 हम इंसानों को बताया है कि नेक अमल करो ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ़ एक आजमाइश है और इसी आजमाइश के तहत तुम्हें आगे अच्छी जगह मिलेगी या बेानतहा बुरी जगह मिलेगी यानी क़यामत के दिन बहुत सारे लोग इस बात को यकीन नहीं करते हैं मुसलमानों में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस बात को यकीन ही नहीं करते हैं जबकि अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक बात खोल खोल के हमें बयान की है एक एक चीज़ बताई है मगर क्योंकि हम लोग वो पढ़ते नहीं हैं और इन बातों को दकियानूसी समझते हैं मज़ल्ल् सुबह माज अल्लाह सुबह मज़ उनके साथ मामला बहुत टेढ़े होंगे क़्यामत के दिन इसी बात को अल्लाह पाक ने जो ये फरमाया है एक शख्सियत ने एकोलॉजिस्ट ने एक मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है जिस पर इस वक्त दुनिया के बड़े बड़े लोग सर पकड़े पे रिसर्च कर रहे हैं इसके ऊपर एक किताब भी आ गई है मैं शुक्रिया अदा करूँगा अपने छोटे भाई हमाद की जिसने मुझे ये याद दिलाया एकोलॉजिस्ट डॉक्टर सिल्वर ने यह दावा किया था कि इंसान इस दुनिया की इस ज़मीन की नहीं है, सी बात है ना। ये मैंने काफी अरसे पहले पढ़ी थी और पाकिस्तान में नहीं पढ़ी थी इस हवाले से अगर आप समझना चाहते हैं कि ये इसकी हकीकत क्या है इसके पीछे छुपी क्या बातें क्या असरार और रमूज हैं उसके लिए मेरी ये वीडियो जो आप अभी देख रहे हैं इसको आपको एंड तक देखना पड़ेगा कि कुछ चीजें मैं एंड में रिवील करूंगा क्योंकि वो बात अगर मैंने पहले कर दी तो ये जो आगे आने वाली डिस्कशन है ये इसको आप समझ नहीं पाएंगे बल्कि कन्फ्यूजन की तरफ चले जाएंगे जिस वक्त शायद आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप में से बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने इसके ऊपर आर्टिकल्स फेसबुक के ऊपर और व्हाट्सएप के ऊपर पढ़ा होगा मामला यहाँ पर यह है कि ये किताब लिखने वाला एक एथियस्ट है और उसने बर रास्त इरत के नज़रिए के ऊपर हमला भी किया है डॉक्टर एलिस का ये दावा यूं ही चलते पड़ते नहीं था तो इसने एक किताब लिख दी थी जिसका नाम था ह्यूमन्स आर नॉट फ्राम अर्थ इस किताब के बाद एवोल्यूशन के मानने वालों यानी कि इरत का मानने वाला जो ह्यूमन एवोल्यूशन की बात करते हैं डारविन थ्योरी कह सकते हैं आप उसका जनाजा उठ गया था इसका सीधा मतलब ये हुआ कि इंसान जितने भी हैं वो इस ज़मीन के ऊपर एलियन की हैसियत रखते हैं इस ज़मीन से उसका कोई ताल्लुक नहीं है इसके ऊपर मजीद डिटेल में अगली किसी वीडियो के अंदर कंपेयर करके बता दूंगा मगर आज सिर्फ मैं डॉक्टर एलिस सिल्वर की ये तहक़ीक जितनी भी है इसके ऊपर ही बात करूँगा डॉक्टर एलिस अमेरिका के एक मशहूर राइटर महक्क और एकोलॉजिस्ट है तो अपनी किताब ह्यूमंस आर नॉट फ्रॉम अर्थ के अंदर ये दावा करता है कि इंसान की तखलीक किसी और सारे के ऊपर की गई है और वहाँ पर उसकी किसी गलती की वजह से उसको उठाकर ज़मीन पर फेंक दिया गया है और ये बात उन लोगों के लिए मैं ख़ास तौर पर लेकर आया हूँ जो कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को साइड पर रख के साइंस को अपना माँ बाप बनाते हैं वो लोग अब कान खोल के सुन लें बल्कि कहीं से किताब मिले तो ज़रूर पढ़ लें याद रहे कि ये वो साइंसदान हैं जो किसी भी मज़हब पे यकीन नहीं रखता है तो इसलिए जो सुरखे और इर्थियत कस्म के लोग हैं वो ये बात अब गौर से सुनें और इस किताब को ज़रूर पढ़ें वो अपने इस तहक़ीक और दावे के बाद वो कहता है कि इंसान इस दुनिया में आने से पहले या इस ज़मीन के ऊपर फेंके जाने से पहले किसी एक ऐसी जगह पर मौजूद था ऐसे सयारे पे यानी ऐसे प्लेनेट के ऊपर मौजूद था जहां पर वो बहुत ज्यादा एक कंफर्ट लाइफ जी रहा था जिसे दुनिया में वी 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 वी, वी, वी आई पी कस्म की एक लाइफ कह सकते हैं उसका तस्वर यहां मुमकिन नहीं है ये इस डॉक्टर सिल्वर का दावा है इंसान वहां पर बहुत ही नरम और नाजुक माहौल के अंदर रहता था और यही नरम व नाजिक माहौल इंसान की फ़ितरत के अंदर रज बसा है इंसान की नाज़ुक मिजाजी और उसका आराम परस्त होना इस बात को ज़ाहिर करता है कि इंसान को रोटी रोज़ी कमाने के लिए उस प्लेनेट में कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ती थी ये कोई ऐसी लाडली किस्म की मखलूक थी जिसे अपनी ज़िंदगी के लिए कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ती थी और उसे एक बेहद किस्म की लग्जरी लाइफ दी गई थी इंसान को जिस प्लानट से उठाकर जमीन के ऊपर फेंका गया था वो प्लानिट ऐसा प्लान था कि जहां पर ना सर्दी होती थी और ना ही गर्मी होती थी वहां पर वेदर बहार का होता था यानि हर वक्त फूल पत्ते फ्रूट्स इसके अलावा उस प्लानिट के ऊपर सूरज कि गर्मी की भी कोई असरात नहीं आते थे और ना ही सूरज की अल्ट्रा वायल्ट रेस जो कि इंसान को तकलीफ़ देती हैं इंसान के जिस्म को तकलीफ़ देती हैं उससे वो उस प्लेनेट पर झेलता था क्योंकि ये रेस यानि अल्ट्रा वायलट रेस इंसानी जिसम की बर्दाश्त से बाहर है और इंसान इसको झेलता है डॉक्टर एलिस इस बात को मानता है कि इंसान से कोई ऐसी गलती हुई है जिसकी सज़ा इंसान को मिली और उस जगह से इंसान को उठा के बाहर फेंका गया है और ज़मीन पे उसको एलियन के तौर पर रखा गया है कोई बहुत ही ताकतवर हस्ती थी जिसका कंट्रोल तमाम प्लैनेट्स और स्टार्स के ऊपर भी था और इन इंसानों के ऊपर भी था जिसने ये सारा अमल किया है ये कि वो डॉक्टर कह रहा है जो खुद अल्लाह को नहीं मानता यह उसकी तहक़ीक़ है इसी डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि इंसान को अयाशी वाले माहौल से उठा के फेंकने वाली शख्सियत इतनी ताकतवर है जो कि इंसानों को भी बनाती है और हो सकता है कि मुख्तलिफ किस्म की दूसरे भी किस्म के इंसान उसने बनाए हों या कोई भी एलियन जिसे हम कह लें वो भी उसने बनाए हुए हों और उसके हाथ में इतनी पावर और ताकत है कि वो किसी को भी सज़ा के तौर पे कहीं भी उठा के कैद कर सकती है और किसी को भी आसान जगह पहुंचा सकती है वो इस बात को एक्सेप्ट करता है डॉक्टर सिल्वर का ये भी मानना है कि ज़मीन को शायद उस बड़ी हस्ती ने एक जेल के तौर पर रखा है जिसके चारों तरफ पानी है या खुश्की है और इंसान को उस प्लैनेट से उठा के यहाँ इस जेल के अंदर उसने कैद किया है उस बड़ी हस्ती ने डॉक्टर सिल्वर एक साइंटिस्ट है जो कि मुशाहिदात के नतज हासिल करने के बाद राय कायम करता है उसकी किताब में साइंसी दलील का एक अंबार लगा हुआ है जिससे इनकार मुमकिन ही नहीं है वो जिन पॉइंट्स के ऊपर बात कर रहा है उनमें से चंद पॉइंट्स ये हैं उसका पहला पॉइंट बहुत पावरफुल है वो कहता है कि इंसान जिस प्लानट से आया है वहाँ पे कशिश सकल यानी कि ग्रेविटी या ग्रेविटेशनल फ़ोर्स बहुत कम थी ज़मीन के मुकाबले में क्योंकि इंसान जिस जगह चलता फिरता है बोझ उठाता है कमर की तकलीफ़ बर्दाश्त करता है वो ये ज़मीन है जहाँ पे उसको मशक्क़त करनी पड़ती है और तकलीफ़ होती है उस प्लान की ग्रेविटेशनल फ़ोर्स या ग्रेविटी इतनी ज़्यादा नहीं थी जिसकी वजह से उसको ये तकलीफ़ें थी ही नहीं वहाँ पे। ज़मीन के कंपैरिजन में वहाँ की ग्रेविटी कम पॉइंट नंबर वन ये पॉइंट नंबर टू भी बहुत इंपॉर्टेंट है डॉक्टर आलिस इस बात पे बज़द है और कहता है कि मैं अपने इस दावे से दसबरदार हो जाऊंगा इस पूरी किताब से दस्बरदार हो जाऊंगा अगर ये मेरा पॉइंट नंबर टू ही क्लियर कर दे. वो कहता है कि इंसान इस दुनिया में बहुत सारे दायमी अमराज जो बड़े कॉम्प्लिकेटेड अमराज जो होते हैं इंसान उस पर मुबतला है ये छोटे मोटे नजलत बुखार खांसी की बात नहीं करता है वो कहता है कि हर इंसान शदीद बीमार रहता है और शदीद बीमारी की तरफ जाता है वो कहता है कि अगर मुझे कोई एक भी ऐसा इंसान दिखा दें जो कि शदीद बीमारी की तरफ नहीं जाता है तो मैं अपने इस दावे से ही दसबरदार हो जाऊंगा जबकि इस दुनिया की असल मखलूक यहाँ के चरिंद परिंद यहाँ के जानवर दरिंदे ये सब एक आर्जी बीमारियाँ यानी जो टेम्प्ररी बीमारियाँ होती हैं उसका तो शिकार होते हैं मगर दायमी अमराज का शिकार नहीं होते हैं ऐसा मुमकिन नहीं होता है जबकि इंसान बड़ी बड़ी बीमारियों का शिकार होता है डॉक्टर अगले इस बात पे भी वजिद है और बात उसकी सच है अगर आप गौर से देखें तो वो कहता है कि इस दुनिया की जो असल मखलूक है वो ये चरंद परिंद और जानवर हैं हम इंसान एलियन है वो कहता है कि ये जो तेज़ धूप होती है इसके अंदर इंसान ज़्यादा देर नहीं बैठ सकता बर्दाश्त नहीं कर पाता है और उसकी वजह से होता ये है कि या तो उसको सन स्ट्रोक हो जाता है या किसी जल्द की बीमारी यानी स्किन डिजीज़ में मुबला हो जाता है और अगर यही चीज़ अब जानवरों के ऊपर इम्प्लीमेंट करें अगर जानवर धूप के अंदर मुस्तकिल घूमता फिरता भी रहे मगर उसको कभी भी जल्दी बीमारी नहीं होगी सन स्ट्रोक नहीं होगा हाँ पानी की कमी की वजह से वो बीमार पड़ सकता है मगर इंसान और जानवर के अंदर फर्क ही यह है कि जानवरों को अगर महीनों यानी जानवरों में परिंदे भी शामिल है अगर उनको महीनों भी धूप के अंदर रखा जाए उनके ऊपर इतना फर्क नहीं पड़ेगा जितना इंसान को चंद घंटे में फर्क पड़ जाता है बात तो पता ही की है उसका चौथा पॉइंट यह है कि इंसान चाहे अपने रिश्तेदारों के साथ अपने रिश्तों के साथ ही क्यों ना वहां पर बैठा हुआ मौजूद हो खुशी में खुश हो रहा हो कुछ भी हो तो मगर अचानक ऐसे उदासी के गलबे छाने लगते हैं वो उदास होने लगता है वो बेचैन होने लगता है और कभी कभी अपने घर के अंदर ही उसको ऐसा लगता है कि जैसे वो किसी जगह पर आ गया है ये उसका घर नहीं है होता है सबके साथ होता है अगर बेहिसों के साथ नहीं होता तो वही मुझे पता नहीं मगर ऐसा बाकी होता है नंबर पाँच पर उसका यह दावा है कि इस ज़मीन पर बसने वाली उसकी असल मखलूक या नहीं कि चरिंद, परिंद दरिंद इनका बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट होता रहता है बादल आने पर डिफरेंट धूप निकलने पर डिफरेंट सर्दी में डिफरेंट गर्मी में डिफरेंट जबकि इंसान बदलते मौसम बदलते माहौल के साथ बीमार हो जाता है यानी इंसान बदलते मौसम और माहौल के साथ बीमार होने लगता है और मौसमी बुखार का लफ्ज सिर्फ इंसानों के लिए ही जुड़ा हुआ है जानवर मौसमी बुखार में मुबतला नहीं होते हैं सातवां पॉइंट उसका यह है कि इस ज़मीन के असल रहाइी यानी कि जानवर उनको अपनी खुराक के लिए यानी खाने पीने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती बल्कि उनको खाना मिल जाता है और वो आराम से खा लेते हैं जबकि इंसानों को थोड़ा सा भी कुछ खाना है और अपनी पसंद का खाना है तो उसको बाकायदा या तो इंतज़ार करना पड़ता है या फिर पसंदीदा खाने के लिए उसको बहुत सारे जतन करने पड़ते हैं जैसे खाने पकाने के लिए आग जलाना उसके लिए लकड़ियाँ इकट्ठी करना मेहनत करना बहुत सारे से जतन है जिसके बाद वो अपनी मर्ज़ी का खुराक खाता है और इंतज़ार करने का मतलब ये है कि कोई भी पसंदीदा फ्रूट खाना है जैसे अगर आम खाना है अपने तो वो सिर्फ गर्मियों में ही आएंगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि खुराक से अगर रिलेटेड हैं तो जानवरों और इंसानों को यहाँ पे अलग अलग करती है जबकि इस डॉक्टर एलिस का कहना है कि इंसान जिस सैारे से आए जिस प्लानट से आए वहाँ पर उसको खाना खाने में कोई जतन नहीं करने पड़ते थे उसको फ़ौर जो होता था मिल जाता था क्योंकि इंसान यहाँ पे एलियन है उस लिए उसको यहाँ पे परेशानी उठाना पड़ती है अपनी खुराक के लिए इसी तरह इसी दावे के साथ वो एक और दावा भी जोड़ता है वो कहता है कि इंसान एक ऐसा इस ज़मीन पर एलियन है जो कि दो पाँवों से बैलेंस होकर चलता है जबकि कोई भी जानवर जानदार इस तरह नहीं चलता ये डॉक्टर का दावा ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ नए नए जानवरों को सामने ला खड़ा करना शुरू कर दे बंदर वंदर को तो प्लीज़ उसका दावा नंबर आठ है कि इंसान को इस जमीन के ऊपर आराम करने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है जबकि इस ज़मीन के असल बासियों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो जहाँ जगह मिलती है सो जाते हैं जबकि इंसानों को आराम करने के लिए नरम बिस्तर चाहिए होता है जबकि असल बासियों को इसकी जरूरत नहीं होती और ये इस बात का इशारा करती है कि इंसान अपने जिस प्लानट से यहाँ पर आया है वो प्लानट इंसान के लिए बहुत नरम जगह थी और इंसान को वहाँ पे आराम करने के लिए कोई जद्दोजहद नहीं करनी पड़ती थी और ये चीज़ इस बात की अलामत है कि इंसान की आराम करने की जगह इंतहाई नरम व नाजुक थी जो इसके जिस्म की नाजुकी को मुस्तकिल बरकरार रखती थी ये वहाँ की बात हो रही है पॉइंट नंबर नाइन में डॉक्टर एलिस का कहना है कि इंसान जमीन के तमाम बासियों से बिल्कुल अलग है लिहाजा ये यहाँ किसी भी जानवर की इरत नहीं है यानी कि डार्विन थ्योरी, बंदर, वगैरह बल्कि इसे किसी और सियारे से कोई और मखलूक उठा के लाई और उसने यहाँ जमीन पर उसको फेंक दिया है जनाब इंसान को जिस असल सयारे पर तख्लीक किया गया था जिस प्लान पर तख्लीक किया गया था वहां जमीन जैसा गंदा माहौल नहीं था इसकी और नाजुक स्किन जो कि धूप से के काली हो जाती है उस प्लान के माहौल से मुताबत रखती थी इंसान इतना नाजुक मिजाज है कि इस प्लानट पर आने के बाद यानी जमीन पर आने के बाद भी अपने लिए वही माहौल जो कि उस प्लेनेट पर था उसके लिए जद्दोजहद करता रहता है ताकि उसको अपने कंफर्ट के तौर पर इस्तेमाल करे, कंफर्ट लेवल पर अपना बरकरार करे, जो उसको वहाँ पे मैसर थी डॉक्टर एलिस् ये भी दावा करते हैं कि जैसे वो उस माहौल के अंदर अपने एक आदत थी नर्म और नाजुक बिस्तर पे सोने की एक बेहतरीन किस्म का घर बनाने की एक आसूदा जिंदगी की ये वो आदत अपने साथ लेकर आया है और इस जमीन पर उसी को बनाने के लिए मुस्तकिल जद्दोजहद करता रहता है जबकि जानवरों को इस तरह के किसी भी कंफर्ट की जरूरत नहीं होती है वो कोई कंफर्ट हासिल नहीं करना चाहते मगर इंसान चाहता है कभी इंसान जहाज बना रहा है कभी मोबाइल फोन बना रहा है कभी कुछ बना रहा है कभी कुछ ऐजा कर रहा है ताकि ज़िंदगी कंफर्ट जोन में रहे याद रहे कि इंसान को आए हुए मुश्किल से दस हज़ार साल ही गुजरे इस दुनिया में ये जो लाखों साल पहले की थ्योरी थी एलिमिनेट ऑलरेडी हो चुकी है और अगर एक हदीस जो रसोल्ला सल्ला वसलम की ज़ुबान मुबारक से सही हदीस है उसको अगर आप मैथमेटिकल इक्वेशन पे कैलकुलेट करें तो हजरत आदम को आए हुए तकरीबन दस हजार साल ही हुए हैं इस दुनिया में कदम रखे हुए तो इंसानों का लाखों साल का वजूद इस दुनिया में नहीं है अगर इंसान लाखों साल पहले आ चुके होते तो ये जो फ़ोन की गाड़ियों के ऐजादा है ये बहुत पहले हो चुकी होती इंसान इतना बेचारा नहीं है कि अपने कंफर्ट जोन के लिए ऐसी ज़िंदगी गुजारता रहता डॉक्टर एलिस के इस दावे को अभी तक कोई भी झूठा साबित नहीं कर सका और इसके ऊपर मुसलसल रिसर्च खामोशी से चल रही है हमारे यहाँ क्योंकि इन मामलों में पढ़ा नहीं जाता पढ़ा नहीं जाता एक टांग इसकी खींच रहा है एक टांग उसकी खींच रहा है उसने यूँ किया उसने ये किया कुछ एक दूसरे के ऊपर हंसते हुए टाइम गुजार देते हैं और इसी तरह मर जाते हैं तहकीक करने का तो टाइम है नहीं किसी के पास तो कोई भी नहीं सोचता कि अल्लाह की ये मखलूक कहाँ जा रही है क्या कर रही है किस तरह हुआ गौर फिक्र नहीं है क्योंकि हमारी तरबियत भी नहीं हुई है खैर ये एक अलग मौजू है यह बयान एक एथियस्ट साइंसदानोलॉजिस्ट राइटर महक् उसने पूरी किताब लिख मारी है और उस पर ग़ौर फिक्र करने वाले ग़ौर फिकर कर रहे हैं मैंने जब ये किताब पढ़ी और उस पर गौर व फ़िकर किया तो मैं ख़ुद भी सोचने समझने के कई मरहल से गुज़र गया था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 1400 हंड्रेड ईयर्स गो क़ुरान पाक में हमें ये बार बार इरशाद किया कि ये ज़िंदगी तो महज एक खेल तमाशा है असल ज़िंदगी तो वहाँ है रसूल रसूल्ला सल्ला वसलम ने इस मामले पर बहुत कुछ बयान फरमाया है मगर देखिए साइंस रिंग रिंग कर चल रही है और अल्लाह के अहकाम अल्लाह की बातें रसूल रसोल्ला सल्ला वसम की ज़ुबान मुबारक से अदा की गई बातें साइंस अब साबित कर रही है ठप्पा लगा रही है जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि ये किताब मैंने बहुत पहले पाकिस्तान से बाहर पढ़ी थी ये किताब पाकिस्तान में भी मौजूद है और अमेजन और दराज पे मिल जाती है इस किताब को सूडो साइंस से जोड़ा जाता है और शुरू साइंस के पीछे लिखने वाले कौन होते हैं किसी को भी नहीं पता ये मशहूर साइंटिस्ट या एक्वालॉजिस्ट जिसकी बात की जा रही है ये कौन है किसी को नहीं पता इसकी ना कोई लिंकड इन प्रोफाइल है ना इसके बारे में कुछ आपको इंटरनेट पे मिलेगा न हाँ आप इसको ढूँढेंगे तो वो आपको मिलेगा ये बात ज़रूर तय है जिसने ये किताब पढ़ी वो मेरी इस बात से सौ फ़ीसद मुतफ़ होगा कि ये लिखने वाला शख्स सौ फ़ीसद नॉन मुस्लिम है और शायद एथियस्ट भी याद रहे कि इस किस्म की जो भी किताबें मार्केट में आती हैं जिसके पीछे कुछ हकाइक होते हैं और सोडो राइटर्स इन किताबों को लिखने वाले होते हैं या घोस्ट राइटर आप कह लें लिखने वाले होते हैं ये सीक्रेट सोसाइटी से जुड़े हुए वो लोग होते हैं जो अपना नाम सामने लाए बगैर ऐसी किताबें मार्केट में फेंक देते हैं और ऐसी किताबों के ऊपर तनकीद बहुत होती है मगर कुछ ना कुछ हकीकतें अपनी जगह पर बरकरार होती हैं क्योंकि सीक्रेट सोसाइटी से जुड़े हुए जितने भी लोगों ने चीज़ों को रिवील किया है या कहीं से भी उन्होंने सेटनिज़म या शैतानी ताकतों की मनफी या उनके फैलाए हुए शर को कहीं भी आप कह लें कि उसके खिलाफ जाके कोई बात की है लिख के बात की है तो उनके साथ बहुत मामला ख़राब हुए हैं और उनमें से अक्सर को क़त्ल किया गया है या उनकी सस्पिशियस डेथ हुई हैं यानी कुछ समझ में नहीं आया कि उनकी मौत कैसे हुई है तो वो अपने आप को बचाने के लिए ऐसी बात कर जाते हैं और सूडोसाइंसिस बहुत सारी किताबें ऐसी हैं सूडो साइंसिस के अंदर जो कि बेस्ड होती ही ऐसी चीज़ों के हैं जो कि कहीं ना कहीं से इस्लाम की तालीमत उसके अंदर झलकने लगती है अब ये जो कुछ भी मैंने पीछे आपको बताया है तो इसके अंदर कहीं ना कहीं आपके दिमाग में या यह शऊर में जन्नत का मामला चल रहा होगा हजरत बीबी हवा हमारी माँ और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हमारे बाबा वो आपके दिमाग में घूमते रहे होंगे तो ये लिखने वाला सौ फीसद नॉन मुस्लिम तो है जिसने किताब पढ़ी वो इस बात पे यकीन करेगा मगर शाइबा ये होता है कि ये मलहद भी है बाकी इस किताब पे आपकी क्या राय है या जो कुछ मैंने बताया इस पर आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट्स में डिस्कस कर सकते हैं अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा मेरे लिए दुआ करें और मैं इन शाह इसी तरह की अब वीडियोस बनाऊंगा हिस्ट्री के ऊपर और कुछ हक़ के ऊपर बात की जाएगी इनशालाकुम वरहि वर्कू